वेरी नाइस, कितनी अच्छी ट्रेन है। और ये इसके पार्ट्स हैं, ये वाला और ये वाला, ये वाला इसको हम लेके जाएंगे इसके घर पर। वेरी नाइस, बहुत अच्छा घर है। और ये है ट्रेन का ट्रैक, ये ट्रेन पर ट्रैक पर भी चलती है और नीचे फ्लोर पर भी। अब इसको हम चला के दिखाएंगे। वाओ वेरी नाइस, बहुत अच्छी ट्रेन है ये। इस ट्रेन का नाम है थॉमस ट्रेन। वाओ वेरी नाइस। अब बाकी डब्बों को भी हम घर के पास लेके जाएंगे। वाओ वेरी नाइस, चलो लेके चलते हैं। पहले छोटे डंपर को लेके जाएंगे, इसको इसके साथ जोड़ देंगे। वाओ वेरी नाइस, वाओ वेरी नाइस। और ये क्या, ये से घर से टकरा गई। वाओ वी वेरी नाइस। ये आ रही है दूसरे डब्बे को लेने। वाओ वेरी नाइस। अब हम दोनों को लेके जाएंगे, दोनों डब्बों को जोड़ो जोड़ो जल्दी जल्दी। वाओ वेरी नाइस, ये देखो कितनी अच्छी ट्रेन है। वाओ ये जा रही है अपने घर को, ये तो आगे चली गई। वाओ वेरी नाइस। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। वाओ बहुत अच्छी ट्रेन है, वेरी नाइस। वाओ कितनी प्यारी ट्रेन है। ये है ट्रक और ये है लोडिंग मशीन और यहाँ पे ट्रेन नीचे गिर गई। वाओ वेरी नाइस। ये है बड़ी ट्रेन। वाओ वेरी नाइस, रेड कलर की ट्रेन है। वेरी नाइस, वाओ बहुत अच्छी ट्रेन है। वाओ ये है हमारी सुपर बाइक। वाओ वेरी नाइस। ये है हमारा डोरेमोन और ये डोरेमोन का घर है, ये अपने घर को जाएगा। चलो। वाओ बहुत बढ़िया। अब डोरेमोन ढोल बजाकर दिखाएगा। चलो ये देखो, वाओ कितना अच्छा लग रहा है डोरेमोन और उसका घर। वेरी नाइस। ये है डोरेमोन की वाइफ शिनचैन। वाओ वेरी नाइस, ये भी अपने घर को जाएगी। चलो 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 चलो, मेरे को भी लेकर चलो डोरेमोन के पास, मैं भी ढोल बजाऊंगा। वाओ दोनों ढोल बजा रहे हैं। वेरी नाइस, वेरी हैप्पी है अपने घर पे आके डोरेमोन और उसकी गर्लफ्रेंड।